वर्ष में एक बार पावन वो घड़ी मिलन की आती है। वर्ष में एक बार पावन वो घड़ी मिलन की आती है। अपने पुत्र को गंगा मैया खुद आकर नहलाती है। हमने सुना है और पढ़ा है, सच में यही विधान है। हमने सुना है और पढ़ा है, सच में यही विधान है। जहाँ त्रिवेणी संगम तट पर लेटे श्री हनुमान है। राम सिया राम